लोकसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में जनसंपर्क अभियान में जुटी हुई है। महाजनसंपर्क अभियान के तहत आज पूर्णिया में सदर विधायक विजय खेमका के साथ भाजपा के दर्जनों कार्यकर्ता लोगों के बीच पहुंचे। साथ ही सरकार की योजना से लोगों को रूबरू कराया और लोगों की समस्याओं से भी अवगत हुए। क्या बताया जाए? देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रीय स्तर पर, प्रदेश स्तर पर और महा जनसंपर्क अभियान का कार्यक्रम बनाया है, जिसमें हर परिवार से, हर व्यक्ति से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता मिल करके और जो हमारे विकास के बढ़ते कदम नरेंद्र मोदी के संग ये 4.5 साल की एनडीए की जो सरकार रही, जिसके नेता हमारे देश के प्रधानमंत्री, जिन्होंने नेतृत्व दिया नरेंद्र भाई मोदी ने, जो विकास के लिए गरीब गुरबा, खेत खलिहान पर रहने वाले, रिक्शा वाले, ठेला वाले, कर्मचारी, मजदूर, व्यापारी, उद्यमी, ऐसे जितने भी लोग हैं उनके लिए कल्याणकारी योजनाओं को घर घर तक जो पहुंचाने का काम किया है, चाहे वो हर घर में बिजली लगाने का काम आज ऐसा कोई घर नहीं जहाँ बिजली नहीं है। हर परिवार में जो हमारी माता बहनें हैं उनको फ्री में हम गैस का चूल्हा दे रहे हैं, ताकि वो बीमारी से बच सकें और पुरानी आदतों से हट करके गैस चूल्हा का उपयोग कर सकें। जो हमारे नौजवान हैं उनको हम मुद्रा योजना का ऋण दे रहे हैं, ताकि वो अपने रोजगार में लग सकें। जो पढ़ने वाले हमारे छात्र छात्राएं हैं उनके लिए हमने पूर्णिया में भी यूनिवर्सिटी, मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, विभिन्न क्षेत्रों में सुविधा हम दिए हैं और किसानों के लिए हम उनका निबंधन करवा रहे हैं। डीजल का अनुदान उनको दे रहे हैं। जो खेत में दीनदयाल उपाध्याय विद्युत योजना से 8 घंटा हम उनका बिजली का कनेक्शन शिविर लगा के करवा रहे हैं। हर गली और टोले मोहल्ले की सड़कों को हम पक्कीकरण कर रहे हैं। सड़कों का जाल बिछाया जा रहा है। हर घर नल से जल की हम व्यवस्था कर रहे हैं, ताकि गरीब गुरबा भी शुद्ध पानी पी सके। इतनी जो कल्याणकारी योजनाएं हैं देश के विकास के लिए, देश के जो 125 करोड़ जनता है जिसकी मन की बात प्रधानमंत्री करते हैं, उनकी बातों को हम इस महा जनसंपर्क अभियान से भारतीय जनता पार्टी नगर पश्चिम की जो इकाई है, हमारे वरिष्ठ नेता सभी इसमें हैं। पुराने हमारे पूर्व अध्यक्ष राम प्रसाद शाह जी हैं, दिलीप कुमार दीपक जी हैं और जिला के उपाध्यक्ष जो है संजय मोहन प्रभाकर राजीव जी, हमारे वरिष्ठ कार्यकर्ता नगर के पदाधिकारियों के साथ हम लोग घूम घूम करके जो केंद्र और राज्य सरकार की जो ये जो एक पत्रक है संगठन ने जो जारी किया है, जिसमें 4.5 साल की उपलब्धि इस सरकार की है, नरेंद्र भाई मोदी की है, उसको हम जो है घर घर पहुंचाने का काम कर रहे हैं इस पत्रक के माध्यम से। और मैं यहाँ का जो मुझे आशीर्वाद यहाँ की जनता ने दिया है, इस जनसंपर्क अभियान के माध्यम से उनकी समस्याओं को भी सुन रहा हूँ, उनके दिल की बात भी सुन रहा हूँ। और जो मोदी जी ने कहा सबका साथ सबका विकास, मैं कहता हूँ सबका साथ पूर्णिया का विकास, बुराई को दूर करके एक कदम स्वच्छता की ओर, स्वच्छ भारत, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, प्लास्टिक मुक्त हो पूर्णिया हमारा, नशा से मुक्त हो भारत हमारा, इन सारे चीजों को सुनते हुए और उसमें जो भी समस्या का समाधान हो सकता है, अधिकारी से भी बात कर रहा हूँ, ताकि उस व्यक्ति की समस्या का समाधान हो सके। और इस जनसंपर्क अभियान में हम मधुबनी का ये पूरा क्षेत्र आज पूरा करेंगे। उसी तरह ये संपर्क 31 तारीख तक चलता रहेगा और इसमें हम सारे लोगों को कल्याणकारी योजना के विषय में जानकारी देंगे। भारतीय जनता पार्टी द्वारा आज पूरे देश में महाजनसंपर्क अभियान चलाया जा रहा है। उसी सिलसिले में पूर्णिया विधायक विजय खेमका जी के नेतृत्व में बीजेपी के तमाम कार्यकर्ता आज मधुबनी मोहल्ले में गली गली घर घर घूम रहे हैं। लोगों ने बतलाया कि प्रधानमंत्री की बात तो हम लोग बहुत सुने, लेकिन आज हम लोग की मन की बात भी आप लोग सुन लीजिए। मैंने पूछा क्या है आपकी मन की बात? बोला मन की बात ये है कि चुनाव के इतने दिन बीत गए, विधायक जी तो डेली आते थे, गुजर जाते थे, लेकिन इस तरह से घर घर घुस करके जिस तरह से मिले हैं और लोगों की समस्याओं को पूछे हैं, उसके समाधान की दिशा में आश्वासन दिए हैं, ये एक बहुत अच्छी कदम है और इसका लाभ आपकी पार्टी को निश्चित रूप से मिलेगा, ये लोगों की भावना है।
मधुबनी की अगर बात की जाए तो बहुत सारे, सबसे प्रमुख समस्या है चौक की, वहाँ जाम रहता है हमेशा और काफ़ी परेशानी होती है। सारी समस्याएं हमारे विधायक की निगाह में है और पिछले दिन उन्होंने नगर निगम में वहाँ के पदाधिकारियों से मुलाकात भी की है और इस विषय को रखा है और वहाँ से आश्वासन भी मिला है कि विधायक जी आप चिंता न करें, आपके चुनाव होने के पूर्व तक में सारा समस्या का समाधान हो जाएगा।